Hello students, today I am with the new chapter, that is social responsibilities and business ethics. Okay, so what is the meaning of social responsibility? Social responsibility, it is nothing but an obligation of the business toward the society. It is the objectives of all the managers or business to take the decision related to the business is not only to maximize the profit or increase the value of shareholder, but also to serve and protect the interest of other members of the society. Okay, student, as we know that a business cannot survive for a long time by pursuing only the economic objectives. कि कोई भी बिजनेस केवल अपना जो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स है, दैट मीन्स टू अर्न द मैक्सिमम प्रॉफिट, ओके, ये खाली एक ऑब्जेक्टिव्स लेके जो है कोई भी बिजनेस जो है फॉर अ लॉन्ग टाइम दे कैन नॉट सर्वाइव, ओके. एंड अलोंग विद दिस इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, इट मस्ट हैव सम सोशल ऑब्जेक्टिव्स ऑल्सो. बिजनेस, कोई भी बिजनेस, ओके, दे मेक द यूज ऑफ रिसोर्सेज और other raw materials, whatever they use for production or any other purpose, all these things they get it from the society only, okay. So if they are getting all the resources from the society, in this situation or in always the business also having some responsibility toward the society, and these resources that are used by the business, they are not the owner of these resources. The businessman and whoever this using these resources for their purpose, they are only they are the trustee of these resources. So it become the obligation on his part to do something for the society that has provided him with the resources to survive and grow, okay. So देखिए, कोई भी business जो है अपना चाहे वो survive करने के लिए या grow करने के लिए, कोई भी purpose के लिए जो business जो है जो भी resources use करता है, this all the resources they are getting from society. So यहाँ जब कोई person कोई resource use कर रहा है society, तो वहाँ same time जैसा society उनको provide कर रहा है सारा resources, तो वैसे बिजनेस को भी क्या है वहाँ कुछ ऑब्लिगेशन, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ फ़र्ज बनता है कि वो भी सोसाइटी को इन रिटर्न कुछ फॉर द वेलबींग ऑफ द सोसाइटी जो है वो सोसाइटी को भी रिटर्न दे. सो स्टूडेंट्स, इट्स नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस, एवरी पर्सन लिविंग इन द सोसाइटी हैज़ द सेम ऑब्लिगेशन टूवर्ड द सोसाइटी. दे हैव टू फॉलो द सोशल नॉर्म्स एंड values of behavior. So it is not doing anything, then it is means a business is not doing, then it is undesirable from the point of view of society. मतलब सोसाइटी जो है, अगर कोई भी बिजनेसमैन जो है अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर वो पूरा नहीं कर रहा है, तो ये जो है सोसाइटी का पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ये डिजरेबल नहीं है. सो वॉट इज दिस अनडिजरेबल प्रैक्टिस students? This undesirable practice means there may be sale of या manufacture of adulterated goods, then not paying the due tax, doing fraud, malpractice, then pollution of environment, then not providing the goods or services in a fair rate, not giving the proper wages or compensation to the employees or workers, okay. This all comes under the undesirable practice. So this social responsibility, why a businessman must perform this social responsibility, what are the reasons why they perform the this responsibility toward the society? There are so many reasons, okay. So we'll see the reasons that businessmen follow the social responsibility, okay. So first we have self-interest, okay. It is self-interest.
चैप्टर्स में देखिए, कोई भी बिजनेसमैन, पहले ही हमें मालूम है कि कोई भी ओनली इफ देयर दिस इज अ बिजनेस जो है, दे कांट सर्वाइव और रन फॉर ए लॉन्ग टाइम विदाउट परफॉर्मिंग एनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, क्योंकि चाहे उसका सर्वाइव करना हो या ग्रो करना हो सोसाइटी में, देन बिजनेस को जो है दे मस्ट फॉलो द रिस्पॉन्सिबिलिटी. ओके, सोसाइटी को भी एक एक्सपेक्टेशन है टू फ्रॉम द बिजनेस, एंड सेम टाइम जो बिजनेस मैन है तो बिजनेस मैन को भी क्या है, जो रिक्वायरमेंट्स है सोसाइटी का वो प्रोवाइड करे, सोसाइटी का जो भी वांट्स है, उसका नीड है, सेम वे एज दे आर गेटिंग द देयर रिक्वायरमेंट्स फ्रॉम द सोसाइटी, और सोसाइटी का भी वैसे ही जो रिक्वायरमेंट्स है या वांट्स है वो बिजनेसमैन जो है उसको पूरा करना. तो अपना जो बेनिफिट है, अपना बेनिफिट के लिए क्या है, बिजनेसमैन को जो है ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है परफॉर्म करना कंपल्सरी हो जाता है. नेक्स्ट सेकेंड जो है, बेटर एनवायरमेंट फॉर बिजनेस, बेटर एनवायरमेंट फॉर बिजनेस. ओके, सो यहाँ बेटर एनवायरमेंट क्यों जरूरी है, ऑल द बिजनेसमैन नोज दैट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रिएट द बेटर एनवायरमेंट फॉर द बिजनेस ऑपरेशन. ओके, एज दे ऑल्सो नो दिस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनली कैन इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ, एंड द रिजल्ट ऑफ दिस क्वालिटी ऑफ लाइफ, इम्प्रूवमेंट ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ मीन्स इट इज रेजिंग द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. सो वेन ये एनी कम्युनिटी और एनी, चाहे वो बिजनेस एनवायरमेंट हो, विलेज हो या कहीं में भी, अगर स्टैंडर्ड लिविंग जो है, अगर क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है अगर स्टैंडर्ड हो, तो क्या है, वहाँ का जो कम्युनिटी है उससे बिजनेस को क्या है, दे विल गेट द बेटर कम्युनिटी टू कंडक्ट द बिजनेस. ओके, कैसे मिलेगा, दे विल गेट द बेटर लेबर. इफ देयर इज अ अवेलेबिलिटी ऑफ बेटर लेबर, दैट मीन्स दे कैन प्रोड्यूस द क्वालिटी प्रोडक्ट. ओके, इफ दे आर गेटिंग द क्वालिटी प्रोडक्ट, दैट मीन्स नाउ अ डेज द कस्टमर ऑल्सो वेरी अवेयर एंड कॉन्शियस अबाउट देयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड ड्यूटीज अबाउट देयर प्रोडक्ट्स अबाउट देयर रिक्वायरमेंट्स. ओके, सो जब लिविंग स्टैंडर्ड हाई हो तो उनका जो एजुकेशन है, देयर ट्रेनिंग, देयर एक्सपर्टाइजेशन, देयर टैलेंट, एवरीथिंग विल बी हाई. सो दिस by using these talents or expertise or their skill, business can get the benefit for its own business. So they are bound to provide the better environment for the business. Okay, next, for public image, कोई भी बिजनेस हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, दे डू देयर वर्क्स, दे प्रोवाइड द फैसिलिटीज, दे प्रोवाइड द सर्विस फॉर देयर पब्लिक इमेज ऑल्सो. ये बिजनेस कैन इम्प्रूव देयर इमेज बाय अज्यूमिंग, बाय परसुइंग देयर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके, इफ दे आर परफॉर्मिंग देयर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, दैट मीन्स योर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज डॉट it is to provide the goods and services as per the satisfaction of the employees, as per the workers' needs, as per the workplace or environment of the workers, customers, suppliers, jo bhi hai isme jo ek workers expect a fair wages. So if they are providing a fair wages, then employees also happy, they are also satisfied. So कोई भी बिजनेसमैन जो है अपना इमेज को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, ये सारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर वो परफेक्टली, अगर रेगुलरली वो पूरा करे, तो क्या है, हियर द वर्क, सॉरी द
customer. Customer is the king of the market. Okay, so customer को क्या पसंद है, क्या requirement है, क्या wanted है. अगर वो as per their requirement and want, अगर business अगर provide कर सके service and goods, then they are satisfied. So if they are providing the same, they are performing the same responsibility, then automatically it will create the public image. ठीक है, कोई भी example ले लीजिए आप. यहाँ बहुत सारे restaurants है, तो restaurant में आप देखिए यहाँ का जो kitchen है, kitchen का जो disposal है, अगर वो कहीं में भी अगर public place में वो dispose कर रहा है, तो कस्टमर देखेंगे वहाँ लॉ का इंटरफेयर होगा. कस्टमर बोलेंगे यार ये वहाँ होटल, वो रेस्टोरेंट में जाना ही नहीं है, बहुत गंदा है. ठीक है, तो आप इसमें क्या होता है, इसमें एक जैसा मीडिया का काम कर रहा है. ठीक है, वो एक बार आता है अगर रेस्टोरेंट पर, तो नेक्स्ट टाइम जो है कभी नहीं आएंगे. क्यों? क्योंकि ये जो वो क्या कर रहा है, अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जो है पूरा नहीं कर रहा है. सो ऑटोमेटिकली इसका पब्लिक इमेज जो है क्या होगा, एक बैड इम्प्रेशन जो है पब्लिक के ऊपर पड़ेगा. सो इसमें क्या होगा, इनका जो कस्टमर है वो डे बाय डे क्या होगा, कम होते जाएगा. ठीक है, तो ये जो है पब्लिक इमेज, इसके लिए जो है जो बिजनेस है वो क्या है, मतलब अपना जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरा करने के लिए क्या है, बाउंड हो जाता है. ठीक है, नेक्स्ट जो गवर्नमेंट इंटरफेरेंस, ओके, अवॉइडिंग द अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस. यहाँ देखिए कोई भी जो बिजनेस है, अगर वो रेगुलरली अगर वो जो है अपना जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरा नहीं कर रहा है, तो क्या होगा. अभी जैसे रेस्टोरेंट का एग्जांपल दिया है, अभी ऐसा जो पब्लिक इमेज, कोई मान लीजिए कोई यहाँ रेस्टोरेंट में क्या होता है, एक फिक्स्ड पीरियड के बाद जो है हमेशा क्या होता है, जो फूड इंस्पेक्टर्स आते हैं उनको सुपरवाइज करते हैं. ठीक है, इंस्पेक्ट करते हैं. नेक्स्ट रीज़न दैट बिजनेस परफॉर्म द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, दैट इज अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस. अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस. हियर अगर गवर्नमेंट अगर इंटरवेंशन कर दिया, तो ये क्या है बिजनेसमैन के लिए, एक मतलब इट इज़ वेरी कॉस्टली टू बिजनेसमैन. बिकॉज कभी ऐसा हुआ है कि गवर्नमेंट या लॉ, अगर लॉ का नॉलेज में ऐसा आया है कि बिजनेस जो है अपना जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरा नहीं कर रहा है, तो क्या करेंगे, दे विल रिस्ट्रिक्ट देयर फ्लेक्सिबिलिटी एंड फ्रीडम ऑफ मेकिंग डिसीशन. ठीक है, कोई भी उसको डिसीशन लेने के लिए या फ्लेक्सिबिलिटी जैसे चल रहा है वैसा नहीं चलेगा, क्योंकि इन लोग क्या करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल देखिए, जब ऐसा कोई रेस्टोरेंट का ही ले लीजिए, अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम ऐसा होता है कि फूड इंस्पेक्टर आता है इंस्पेक्ट करने के लिए, और ऐसा कुछ एनवायरनमेंट पोल्यूट कर रहा है या ऐसा कुछ अनहाइजीनिक सिचुएशन अगर उनका नज़र में आता है, तो क्या करेंगे, उसको सील कर सकते हैं, रेस्टोरेंट को फाइन लगा सकते हैं. ओके, ऐसा मेजर कुछ हुआ है तो उसको जो है जो ओनर ऑफ रेस्टोरेंट है उनको जेल भी हो सकता है. तो ये सब जो है इसके लिए जो एडल्ट्रेशन है, इसको टू प्रोटेक्ट और प्रिवेंट द एडल्ट्रेशन, ओके, गवर्नमेंट भी क्या किया है, इट हैज़ पास्ड द कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट. इसमें क्या है, जो भी एडल्ट्रेशन होता है, ब्लैक मार्केटिंग होता है, या कोई भी एंटी सोशल जो भी प्रैक्टिस होता है, इसको प्रिवेंट करने के लिए जो है ये लॉ पास हुआ है. ठीक है, तो ये लॉ का डर से जो है, अगर एक बार लॉ इंटरफेयर कर दिया, तो इसके लिए एक लॉ लेंदी प्रोसेस हो जाता है, उनको कोर्ट का चक्कर काटना होता है, फाइन मानना होता है, एक मेंटली एक टेंशन जो है उनको हो जाता है, बहुत सारा प्रॉब्लम आता है. ठीक है, तो इसके लिए, इससे जो है बचने के लिए भी क्या करते हैं, जो बिजनेस है वो अपना जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो परफॉर्म करने के लिए मजबूर हो जाते हैं. ओके, सो यहाँ जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और पावर है, ओके, कभी भी कोई भी बिजनेसमैन को जो है उतना पावर दिया जाता है या रिस्पॉन्सिबिलिटी जितना कि
बिजनेसमैन को रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना चाहिए, करने के लिए चाहिए होता है. सो देयर मस्ट बी द बैलेंस बिटवीन द पावर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. ठीक है, कहीं में भी अगर इनबैलेंस हो जाता है तो इट जस्ट ओपन द डोर टू इरेस्पॉन्सिबिलिटी. ओके, सो पावर इज गिवन टू मीट द रिस्पॉन्सिबिलिटी. इफ बिजनेस इज अवॉइडिंग देन सम ऑफ इट्स पावर कैन बी विदड्रॉन बाय द गवर्नमेंट. सो ओके, अगर वो अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरा नहीं कर रहा है तो कभी कभी क्या करते हैं, गवर्नमेंट जो है इसका कुछ पावर को विदड्रॉ भी कर सकते हैं. ओके, नेक्स्ट वी हैव थ्रेट ऑफ पब्लिक रेगुलेशन. थ्रेट ऑफ पब्लिक रेगुलेशन. ओके, गवर्नमेंट जो है कभी भी, जैसा गवर्नमेंट का जो फंक्शन है वो क्या है, दे ऑलवेज परफॉर्म फॉर द वेलफेयर ऑफ द स्टेट और द सोसाइटी. They have to take care all the section of the society, and same thing they are also expecting from the business. Okay, so jo if the business firms are behaving in a socially irresponsible manner, then action will be taken to regulate their activities and safeguard the interest of the people of society. तो जब भी कोई भी आप ले बिजनेसमैन जब भी ऐसी जो अनसोशल और इरेस्पॉन्सिबल मैनर में कोई भी एक्टिविटीज अगर करता है या फिर कोई भी सोशल नॉर्म्स या कोई भी रेगुलेशन फॉलो नहीं कर रहा है तो यहाँ गवर्नमेंट क्या करते हैं, इंटरफेयर करते हैं और पब्लिक का सेफगार्ड के लिए, पब्लिक का बेनिफिट के लिए क्या करते हैं, कोई भी एक्शन लेने के लिए मजबूर हो जाते हैं. सो दिस थ्रेट ऑल्सो, मतलब थ्रेट ऑफ पब्लिक रेगुलेशन इज ऑल्सो वन ऑफ द थिंग्स विच फोर्स द बिजनेसमैन टू फॉलो द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. ओके, सो ये जो पब्लिक रेगुलेशन है, मतलब जो गवर्नमेंट रूल है, रेगुलेशन है, उसको ये जो थ्रेट है, मतलब उनको गवर्नमेंट की तरफ से जो है कोई भी एक्शन नहीं लेना, उसका डर से भी क्या करते हैं उन लोग, एक मतलब उनको फोर्स आता कि हाँ जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको फॉलो करना है. नेक्स्ट है इम्पैक्ट ऑफ कंज्यूमर कॉन्शियस. इम्पैक्ट ऑफ कंज्यूमर्स कॉन्शियस. सी नाउडेज कंज्यूमर्स आर सो अवेयर, दे नोज वेरी वेल देयर जो ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके, एंड डेवलपमेंट ऑफ मास मीडिया, एजुकेशन हैज़ ऑल्सो मेड द कंज्यूमर्स अवेयर अबाउट द राइट्स एंड ड्यूटीज. ओके, सो नाउडेज दिस कस्टमर्स इज ओनली द किंग ऑफ द मार्केट. सो द कंज्यूमर्स इज एज देयर किंग. सो बिजनेस organization have started the following the customer oriented policies. Okay, ye customer ko kya chahiye, as the requirements and the preference test they are providing their, they are changing their policy, they are providing their services and goods to the customers as they are demanding. Okay, so overall अगर हम लोग देखते हैं कि बिजनेस का जो है फॉर सर्वाइवल हो या ग्रोथ हो, दे मस्ट हैव टू परफॉर्म द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके, सो दिस आर द रीज़न दैट बिजनेस मस्ट फॉलो द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके ओके, सो देन वी सी द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज टुवर्ड डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप. Okay, here business comes into the contact with the various groups such as government, community, owner, media, employees, consumers, suppliers. Okay, so this business is responsible to all these interest groups. Okay, so first we'll see the responsibility of business toward the consumers. Okay, first we'll see responsibility toward the कंज्यूमर्स. ओके, सो कंज्यूमर्स के लिए जो बिजनेस है, बिजनेस का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है,
for consumers. They can product safe item by maintaining quality standard. Okay, they can ensure regular supply of goods and services. Okay, they can educate the customers regarding use and content of the product. Hana, then they being truthful in advertising. एडवर्टाइजमेंट में कभी भी क्या है, कोई भी ऐसा गलत इन्फॉर्मेशन अबाउट द प्रोडक्ट जो है नहीं देना चाहिए. ओके, क्योंकि कंज्यूमर्स है दे आर वेरी इनोसेंट. ओके, कभी कभी जो कुछ कस्टमर्स ऐसे हैं जो अनएजुकेटेड है. ओके, सो बहुत कुछ कस्टमर्स ऐसा है जो उतना अवेयर नहीं है अभी भी, जो है जो बैकवर्ड एरिया है. तो ऐसे कस्टमर्स के लिए अगर ऐसा कुछ एडवर्टाइजमेंट दे दिया है, कुछ जो इन्फॉर्मेशन जो है वो ट्रू नहीं है, तो इसमें क्या है, उनका जो है हेल्थ यूज़ करने के बाद उसका हेल्थ इंजर्ड हो सकता है. तो कभी भी जो कोई एडवर्टाइजमेंट अगर कोई भी प्रोडक्ट के लिए देता है तो वो क्या होना है, ट्रूथफुल होना है. ठीक है, जो भी कस्टमर है, कस्टमर को क्या है, कोई भी गुड्स एंड प्रोडक्ट्स के लिए उसको इन्फॉर्मेशन जो है अबाउट द यूज़ और इसमें कंटेंट्स क्या है, उसके बारे में क्या करना है, कुछ जो भी है इन्फॉर्मेशन वो एकदम सही जो है कंज्यूमर्स को प्रोवाइड करना है. एक रेगुलर सप्लाई अगर गुड्स और सर्विस का दे दे तो क्या होता है, जो कंज्यूमर्स है वो सेटिस्फाई होता है और उसका जो भी एक इरेगुलरिटी के लिए जो प्रॉब्लम आता है वो नहीं आएगा. ठीक है, क्वालिटी प्रोडक्ट्स जैसे थे एज इन एक रीजनेबल रेट में जो है क्वालिटी प्रोडक्ट्स को जो है प्रोवाइड कर सकता है. ओके, देन टू फॉलो द फेयर ट्रेड प्रैक्टिस, टू हैंडल द कंज्यूमर्स कंप्लेंट एंड ग्रेवेंसेस क्विकली. ओके, जैसे कंप्लेंट्स करते हैं उसका जो भी ग्रेवेंसेस दे रहा है, कोई भी कभी कभी प्रोडक्ट्स को जो है एक्सपायर हो जाता है जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है, तो उसको इमीडिएट उसको रिप्लेस कर दो. अगर नहीं है ठीक है, उसका मनी जो है मनी बैक कर सकते हैं. ठीक है, तो कैसे भी जो है इमीडिएट जो उसका जो भी ग्रेवेंसेस है, कंप्लेंट्स है, उसको सुनना है, उसको सॉल्व करना है और जो एक एक वेल मैनर में जो है उसको क्या करना है, हैंडल करना है. ओके, देन ऐसा डिज़ाइंस एंड प्रोडक्ट को जो है ऐसा डिज़ाइन करना, डेवलप करना है जैसा कस्टमर का रिक्वायरमेंट है, देयर नीड्स है. ओके, तो मतलब जो कस्टमर्स का नीड एंड रिक्वायरमेंट है टू कीप दिस जो नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स है उसको माइंड में रखते हुए क्या करना चाहिए, कोई भी प्रोडक्ट्स का डिज़ाइन को जो है डेवलप करना चाहिए. ओके, नेक्स्ट विल सी द रिस्पॉन्सिबिलिटी टूअर्ड द एम्प्लॉयज. अभी एम्प्लॉयज़ के लिए बिजनेस का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एम्प्लॉयज़ अगर एम्प्लॉयज़ सेटिस्फाइड नहीं है तो बिजनेस का जो सक्सेस है दे कैंट इवन दे कैन गेट देयर ऑब्जेक्टिव्स. ओके, अपना जो टारगेट है उसको क्या नहीं कर सकते, अचीव नहीं कर सकते हैं. सो फर्स्ट द बिजनेस मेक द सेटिस्फाई देयर एम्प्लॉयज़. ओके, सो फर्स्ट दे हैव टू प्रोवाइडिंग फेयर कंपेंसेशन एंड बेनिफिट्स टू द एम्प्लॉयज. ओके, दे कैन प्रोवाइड द गुड एंड सेफ वर्किंग कंडीशन. ओके, सो देन दे कैन प्रोवाइड द अपॉर्चुनिटीज फॉर पर्सनल ग्रोथ एंड द डेवलपमेंट ऑफ दिस एम्प्लॉयज. दे कैन गिव देम ट्रेनिंग इन सर्विस ट्रेनिंग. ओके, देन दे कैन डेवलप द सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस. कभी भी बिजनेस में कोई जो काम होता है एम्प्लॉयज़ का, दैट इट इज़ नॉट मीन्स द प्रिंसिपल्स ऑफ आई एंड वी. ओके, कोई ये टीम वर्क है ना, तो जो एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉयज़ में क्या करना चाहिए, डेवलप द सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस टुगेदर. कैसा एक साथ काम करना है वो सेंस को डेवलप करना है. टू प्रोवाइड द इंसेंटिव एंड सर्विसेज, लाइक वो इंसेंटिव जो है मॉनेटरी भी हो सकता है और नॉन मॉनेटरी भी हो सकता है. ठीक है, दे कैन प्रोवाइड हाउसिंग, मेडिकल इंश्योरेंस, रिटायरमेंट बेनिफिट्स. ओके, सो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है दे कैन परफॉर्म टूवर्ड्स द एम्प्लॉयज. ओके, नेक्स्ट विल सी द रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड ओनर और शेयर होल्डर, इन्वेस्टर्स. ओके, तो इसके लिए बिजनेस क्या कर सकते हैं, दे कैन इंश्योर सेफ्टी ऑफ इन्वेस्टमेंट, दे कैन इंश्योर फेयर एंड रेगुलर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. ओके, दे कैन गिव द कंप्लीट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द फिनेंशियल पोजिशन ऑफ द बिजनेस. ओके,
then they can appreciation of investment by proper utilization of resources, hai na? Then they can provide the chances or opportunity to participate in the decision making of the business. Okay, so these all are the responsibility that business perform towards owners, shareholders or investors. Okay, next we will see responsibility towards the government. Okay, abhi government ke liye kya responsibility hai business ka? They have to follow the rules and regulation making by the government, hai na? They have to pay the taxes, jo bhi duties hai usko kya karna, tax and duties ko jo hai टाइम जो है उनको पे करना है. देन जो भी सोशल प्रॉब्लम है, ठीक है, उसमें उसको हैंडल करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए क्या कर सकते हैं, ये गवर्नमेंट का काम है जो है, ये अपना जो पार्टिसिपेशन वो दे सकते हैं. दे कैन हेल्प टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ द सोसाइटी. ओके, दे कैन अडॉप्ट द फेयर डीलिंग, स्पेशली व्हेन इट इज़ रिलेटेड टू एक्सटर्नल ट्रेड. ताकि इसमें क्या है, जब हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो इसमें एक फेयर डीलिंग अगर बिजनेस करते हैं तो गवर्नमेंट का रेपुटेशन क्या होता है इन द मार्केट ऑफ मीन्स जो फॉरेन मार्केट है. ओके, जो ग्लोबलाइजेशन जब होता है तब इसमें क्या कर सकते हैं, अपना जो कंट्री है, अपना कंट्री का रेपुटेशन जो है वो उसमें इसको इंक्रीज कर सकते हैं. ओके, देन कोई भी गवर्नमेंट का प्लानिंग हो, इन्वेस्टिगेशन हो, एडमिनिस्ट्रेटिव कोई भी एक्टिविटीज़ हो, उसमें बिजनेस क्या कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं. नेक्स्ट, रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स कम्युनिटी. अभी कम्युनिटी के लिए बिजनेस क्या कर सकते हैं, दे कैन प्रोटेक्ट द एनवायरमेंटल फ्रॉम ऑल टाइप ऑफ पोल्यूशन. जो भी एनवायरमेंटल पोल्यूशन है उसको कंट्रोल करने के लिए हेल्प कर सकते हैं, उसमें कंट्रोल में अपना पार्टिसिपेशन दे सकते हैं. ठीक है, अपना जो भी बिजनेस है उसको एक फेयर वे में करेंगे तो क्या पोल्यूशन नहीं होगा. ठीक है, अपना जो एक्टिविटीज़ जो है ऐसा करना है जिसमें कोई भी एनवायरमेंटल इंजर्ड ना हो, कोई भी पोल्यूशन ना हो. ओके, देन दे कैन प्रोवाइड द मोर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी टू द कम्युनिटीज़. ओके, दे कैन प्रमोट द नेशनल इंटीग्रेशन. ओके, दे कैन इम्प्रूवमेंट इन लोकल एरिया. ओके, बाई प्रोवाइडिंग द बट बाई प्रोवाइडिंग द जैसे ड्रिंकिंग वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी है, ओके, डिस्पेंसरीज है, ये सब प्रोवाइड करके क्या कर सकते हैं, जो लोकल एरिया है उसको क्या कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं. देन जो वीकर सेक्शन है, ओके, सोसाइटी का जो वीकर सेक्शन है, दे कैन हेल्प द वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. ओके, दे कैन हेल्प इन व्हाट, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, है ना. देन बिजनेस कैन प्रिजर्व द सोशल एंड कल्चर वैल्यूज. ओके, सो दिस आर द रिस्पॉन्सिबिलिटी बिजनेस हैज टू परफॉर्म टूवर्ड्स दिस कम्युनिटी. देन वी हैव टूवर्ड्स सप्लायर. ओके, सप्लायर के लिए क्या कर सकते हैं, सप्लायर को जो है बिजनेस एक रेगुलर पेमेंट दे सकते हैं. अगर पेमेंट देंगे तो रेगुलरली क्या है, वो सप्लाई देंगे, सप्लाई देंगे तो क्या होगा, बिजनेस का जो है अपना बिजनेस एक स्मूथली वो चलेगा, प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा, सेल इंक्रीज होगा. ओके, सो दे कैन एंश्योर रेगुलर पेमेंट टू द सप्लायर्स, दे कैन अडॉप्ट फेयर डीलिंग विद द सप्लायर. ओके, देन दे कैन प्रोटेक्ट एंड असिस्ट ए स्मॉल स्केल सप्लायर बाई placing the order with them. Okay, then जो suppliers है उसका अपना जो quality है, ठीक है, अपना product का जो quality है उसको improve करने के लिए help कर सकते हैं, guide कर सकते हैं business. ठीक है, then media के लिए क्या कर सकते हैं, media, देखिए ये media एक ऐसा factor है business के लिए जो business को क्या कर सकते हैं, बहुत मतलब गुडविल कमाने के लिए हेल्प कर सकते हैं, रेपुटेड बनाने के लिए भी हेल्प कर सकते हैं, और इमीडिएटली जो है उसका जो बैड नेम है उसमें भी जो है मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है. सो हर ये सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर वो परफेक्टली करते हैं सबके लिए, अगर अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ठीक कर रहे हैं तो क्या है, मीडिया भी अपना जो मतलब मीडिया को भी क्या कर सकते हैं, मीडिया कोई भी वो अपना जो गुड नेम है उसको बनाने के लिए क्या है, मीडिया एक बड़ा असिस्ट जो है बिजनेस के लिए है. ओके, सो स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस पॉइंट्स. ओके, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज इज वाई बिजनेसमैन मस्ट परफॉर्म द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज. ओके, थैंक यू.